क्या क्या इसको भी बता, तुम्हारा इन लोगों को वो करना, लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करो। कमेंट्स तो आती ही नहीं है, तो हम लोग को मालूम पड़ेगा ना कि कोई हमारा वीडियो देख रहा है। चिकन ने सिर्फ नींबू ही नींबू दिख रहे हैं इस थाली में। चिकन गायब हो गया, सिर्फ नींबू खा रहा है। बस कर दे ये वो थाली में उनको दो ना, एकदम मत बोलिए, मस्त बोलिए। हां ये लोग दोनों इधर रखाओ, आप और मैं मैं बाद में खाती ना, मैं नहीं खाती। ये क्या कर रहा है तू? क्या हो रहा है भाई? हाँ? पापा जमाए देखती है। लिखा बीच सड़क पर नाच कर क्या कर रहा है? सब लोग देख रहे हैं। सोफे के बाजू में नीचे रख देना बेटा, एकदम नीचे वाले, और पैर संभालना फिर। आओ ठंडी लगती है ना। तो गाइस देखिए कितनी मेहनत की जा रही है चिकन तंदूरी बनाने के लिए। एक के बाद एक कोयला जलाया जा रहा है, लगाया जा रहा है। ये देखो, और नाबिल तंदूरी खींचते जा रहे हैं। तंदूरी पे तंदूरी। क्या बोलते हैं नाबिल? खींचते जा रहे हैं। और देखो मेहनत कौन कर रहे हैं? ये हमारे बावर्ची है, जिस किसी को भी ऑर्डर देना है तो बावर्ची को ऑर्डर दे सकते हैं। लेके आओ, बावर्ची लुंगी वाले बावर्ची वापस लेके आओ। हड्डी रखना, हड्डी रखना। देखो कितनी मेहनत की जा रही है। चेंज हो गया ना, चेंज ग्लास
scotch, ice full of beer. Happy life, girl come, life reverse gear. Love, love, oh my love, you showed me power. Power, power, holy power, I want to hear power. God, I am dying now. She's happy now. This is our sacrifice. We don't have choice. ये हमारे दूसरे बावर्ची। आग लगनी चाहिए। बेटा कौन एडमिटेड है हॉस्पिटल में? ये लो माचिस। ऐसे बनाओ ना। वाह वैसे लोग बड़े अकेले लगते हैं ना। चलिए आती जैसे सैफ भाई के साथ बनाए। चाय पीने ब्रुक डॉन रेड लेबल भाई कुछ है क्या भाई? अपने भाई है ना हड्डी हड्डी लकड़ी हड्डी हड्डी आग लगी हड्डी कोयले के शक्ल का हड्डी बोल रहा। कोयले की तरह बोल रहा हड्डी बोल रहे। ये बना दिया। इसलिए हाथ में क्यों करवाता? स्विमिंग पूल में आके बुलबुल कर रहा। क्लोरीन का पानी पूरा लाल हो गया बाजू में। बस जज्बात समझ रहा हूँ। दबा अच्छे से दबा। हाथ खोल दिया लगता खाया हुआ। इसके पास खाली हो जाता है। तो बन गई वीडियो। वीडियो बन गई। बन गई फिर ऐसे झटकने वाली बनी। पूरी नहीं बनी, झटकने वाली बनी। ये देखिए गाइस, चलो स्टार्ट हो जाओ। चलो शाइस्ता समीर स्टार्ट हो जाओ। फिर भी निकल पड़ा हूँ। फिर भी निकल पड़ा हूँ घर से। चाहे किसकी तलाश है, वही मंजिल है। वही मंजिल है। जाने जाना ढूंढे तुझे दीवाना सपनों में रोज आए आज जिंदगी में आए। हाँ सही एकदम सही ढूंढे तुझे दीवाना सही एकदम। ये तुम मत बना दे वीडियो। बन गई। अरे दोपहर में हम लोगों ने क्या मस्त किए थे। जाने जाना कैसा भी चलेगा। सिद्रा साथ दो ना, ऐसा क्या कर रहे हैं? खड़े हो, देखो उधर देखो। हाँ ये देखो। ओह शिट नाइट। वापस से लगाओ, शुरू करो। कोई साथ नहीं है। चलो फिर भी स्टार्ट। निकल पड़ा हूँ घर से। चाहे किसकी तलाश है, वही साथ सत्य है, वही मंजिल है। मंजिल है। अरे चलो ना, सपोर्ट करने का ना, थोड़ा सा सपोर्ट। दीवाना सपनों में रोज आए आज जिंदगी में आना जाने जाना ढूंढे तुझे दीवाना सपनों में रोज आए आज जिंदगी में आना सनम।